जी, तो हमारे पास मोबाइल है ओप्पो A37। इसका हम चार्जिंग बेस चेंज करेंगे और सीखेंगे इसको खोलने का तरीका और इसकी चार्जिंग बेस तब्दील करने का तरीका। सबसे पहले इसकी सिम ट्रे बाहर निकालेंगे। उसके बाद नाखून की मदद से और या ओपनर की मदद से हम इसके सिम ट्रे वाली जगह से शुरुआत करेंगे, क्योंकि ये यहाँ से इसकी जो बैक है वो नरम होती है। यहाँ से हम इसको स्विप कराएंगे इस तरह से। ठीक हो गया। फुल राउंड में स्लिप कराएंगे इसको। इस तरह से हम इसकी मुकम्मल बैक को खोलेंगे और इसको साइड पे रख देंगे। अब हम इसके स्क्रू खोलेंगे। बारी बारी सारे स्क्रू खोल लेंगे। नीचे वाले चार्जिंग बेस के हिस्से वाले। तसल्ली से सारे पेज खोल लेने हैं। अब हम इसका रिंगर बॉक्स बाहर निकालेंगे। ठीक हो गया इस तरह से। आप बखूबी देख रहे हैं, इसका हमने रिंगर बॉक्स ओपन कर लिया है और ये हमारी चार्जिंग बेस लगी हुई है, जो कि एक स्ट्रिप पे लगी होती है और बहुत नाजुक स्ट्रिप होती है। इसको एहतियात से उठाना है। इस तरह से, और बैक साइड पे इसको फोल्ड कर देना है। इस पे एक रबड़ का जैन होता है, उसको संभाल के रख लेना है। ठीक हो गया। अब हम हीट प्रोटेक्ट टेप लगाएंगे। इसके नीचे वाली केसिंग वाली हिस्से पे, ताकि हीट की वजह से इसका बॉर्डर डैमेज ना हो और बाकी कंपोनेंट्स भी बचे रहें। इस तरह से इसको हमने कवर कर लेना है। ये हमारा चार्जिंग बेस ओपन खड़ी है। अब हमने हीट गन की मदद से इस चार्जिंग बेस को रिमूव करना है। इसके लिए हम हीट गन पेस्ट का इस्तेमाल करेंगे। हल्के हल्के से हीट देनी है, ज़्यादा हीट नहीं देनी, इसका बोर्ड डैमेज होने का ख़तरा रहता है। ये देखें, इसकी बेस अलग हो चुकी है और हीट प्रूफ टेप लगाने की वजह से इसका जो बॉडी है केसिंग वो भी डैमेज नहीं हुई और नीचे के पॉइंट भी आप देख सकते हैं बिल्कुल पूरे हैं। इसकी जगह पे मैं जो चार्जिंग जैक इस्तेमाल कर रहा हूँ वो नोकिया वाला इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये बिल्कुल सेम उसी शेप का होता है। और इस जैक के पहले हम सारे पॉइंट रिसोल्ड कर लेंगे।
और इसकी सेंटर वाली जगह को भी रिसोल्ड करेंगे इस जगह पे। और यहाँ से इसने मजबूती से बोर्ड के साथ रिसोल्ड होना है इस जगह से, और यहाँ से हमने इसको रिसोल्ड पहले कर दिया है, इस जगह पे इसने पक्का होना है। अब हम इस बोर्ड के भी पॉइंट रिसोल्ड करेंगे। ठीक हो गया। अब हमने इसको पॉइंटों को बराबर करके मजबूती से पकड़ लेना है। और पीछे वाले पॉइंट इसके जो हैं उनको रिसोल्ड कर लेना है। इस तरह से अगर हमारे पॉइंट जुड़ रहे हैं तो हम पेस्ट का इस्तेमाल करेंगे और दोबारा रिसोल्ड करेंगे। ताकि हमारे पॉइंट आपस में जुड़े हुए ना रहें। इस वक्त हमारे पॉइंट आपस में जुड़े हुए नहीं हैं और सारे कनेक्टेड हैं। इसके बाद हम इसको ये जगह इसकी जोड़ेंगे, ये वाला हिस्सा। इसके लिए हम जस्ट शोल्डर का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ इसके बॉर्डर पे इस्तेमाल करेंगे। और ये गर्म होकर ऑटोमेटिकली जुड़ जाएगा। अब हम इसकी हीट प्रूफ टेप उतार देंगे और इसका रबड़ जैन दोबारा लगा देंगे इसके इनर में, और चार्जिंग जैक को उसके स्लॉट में दोबारा से एडजस्ट कर देंगे इस तरह से। ठीक हो गया। अब हम काविये की मदद से इसको मजबूत करेंगे। इसके ब्रिक पेपर पे हम सोल्डर से गर्म करेंगे और ये ऑटोमेटिकली प्रेस हो जाएगा। जो नीचे सोल्डर है वो गर्म होके जैक के साथ प्रेस हो जाएगा इस तरह से। ठीक हो गया। ये अब अपने जेन्युइन हालत में, अपनी जेन्युइन पोजीशन में लग चुका है। अब हम वापस इसका बॉक्स रिंगर का बंद करेंगे और इसके पेच वापस दोबारा लगा देंगे। सारे पेज कंप्लीट उसी तरह वापस लगा देने हैं। अब हम इसकी बैग को वापस बंद करेंगे। इसकी ट्रे को दोबारा इन करेंगे। जी, तो अब हम इसकी चार्जिंग चेक करेंगे। जी, आप देख सकते हैं हमारा मोबाइल चार्जिंग कर रहा है और
अगर हम इसकी सप्लाई को फोकस करें तो हमारी सप्लाई भी एम्पेयर ले रही है। सप्लाई पे चार्जिंग चेक करने का तरीकाकार मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, मज़ीद वीडियो के नीचे लिंक दे दिया है सप्लाई पे चार्जिंग चेक करने का तरीका। तो उम्मीद है गाइस आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।